पोल्ट्री का बिजनेस ऐसा है कि अंडा कभी उधारी नहीं बिकता है, आपका पैसा कभी ब्लॉक नहीं होगा और लेने वाले खुद ही आप तक आएंगे, आपको मार्केट ढूंढना नहीं पड़ेगी। बाहर लोग जा रहे हैं पैसा लगा के, नौकरी के लिए तमाम पैसा देने की कोशिश करते हैं, नौकरियां नहीं मिलती हैं। अगर 4 जानवर भी आप घर वाले मिलके करेंगे तो 30 लीटर 40 लीटर दूध हो रहा है, तो आप मान लीजिए 60-70 रुपये लीटर भी मान लीजिए, तो 2,500-3 हज़ार रुपये का डेली दूध हो रहा है, तो आराम से उसमें सब घर वाले मिलके कर सकते हैं। तो इस तरह के बहुत से स्कोप हैं।